हाय फ्रेंड्स, ममापीडिया में मैं आविका आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके साथ बात करने जा रही हूँ हिचकियों के बारे में। क्या आपके छोटे से बेबी को हिचकी आना एक नॉर्मल सी चीज़ है या फिर एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में आपको थोड़ी सी चिंता होनी चाहिए? तो इससे पहले कि हम वीडियो शुरू करें, प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें ताकि आप हमारे आने वाले सभी वीडियोज़ ऐसे ही देख सकें। तो आइए, सबसे पहला क्वेश्चन तो यही है कि क्या हिकअप्स यानी कि हिचकियाँ नॉर्मल हैं? तो इसका आंसर है कि हाँ, हिचकियाँ एक बहुत ही नॉर्मल और साधारण सी चीज़ है। सबसे पहली चीज़ तो ये कि हिकअप्स यानी कि हिचकी बिल्कुल नॉर्मल है। इसका सिर्फ एक मतलब होता है कि हमारी लंग्स के नीचे एक डायफ्राम होता है, एक इलास्टिक बैंड जैसी चीज़ होती है। जब वो झटके लेती है उससे हिचकी आती है। दूसरी चीज़, हिचकियों का आना ये संकेत नहीं है कि आपके बच्चे को कोई सांस की या दमे की बीमारी है। हाँ, लेकिन अगर आपके बच्चे को ऐसी कोई हिचकियाँ आ रही हों और उसके साथ साथ उसको बिल्कुल भी सांस नहीं आ रही या उसको लाल लाल रैशेस हो रहे हैं तो प्लीज़ अपने डॉक्टर के पास ज़रूर जाइए। तीसरी चीज़ जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, हमको देख के लग सकता है कि बच्चे को हिचकी के दौरान बहुत ज़्यादा तंगी और तकलीफ हो रही है, लेकिन बच्चों को कुछ ऐसा फील नहीं होता। तो प्लीज़ इस चीज़ की टेंशन मत लीजिए। हिचकी बहुत कारणों से हो सकते हैं और अब आइए मैं आपको बताती हूँ कि कुछ प्रमुख कारण क्या होते हैं कि बच्चों में हिचकियाँ आती हैं। सबसे पहली चीज़ होती है गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स, यानी कि हल्की सी उल्टी आना या बच्चे का खाना ऊपर आना। तो ऐसे में क्या होता है कि कभी कभी जब हम बच्चे को दूध पिलाते हैं और ठीक तरीके से डकार नहीं लेते हैं तो उस टाइम पर जो खाना है यानी कि जो दूध है वो ऊपर की तरफ आ जाता है। इससे बच्चे को जलन होती है और तकलीफ होती है और कई बार जो डायफ्राम है वो स्पैज़म में चला जाता है और हिचकियाँ आती हैं। तो इसके अलावा कुछ छोटे छोटे से पॉइंटर हैं जिनको आप अगर याद रखेंगे तो आपके बच्चों को कम हिकअप्स आएंगे। और अगर हिकअप्स आते हैं तो क्या करना है, आइए मैं आपको बताती हूँ। पहली चीज़ है कि आप अपने बच्चे को हर फीड के बाद कम से कम 20 मिनट तक ज़रूर बर्प करने की कोशिश करें, चाहे आपका बच्चा बॉटल से दूध पी रहा है या ब्रेस्ट फीड ले रहा है। दूसरी चीज़ जो आपने बिल्कुल नहीं करनी वो है कि आप बच्चे की नाक मत दबाइए, उनको ज़ोर से पीठ पे मत मारिए और बिल्कुल भी अपने बच्चों को डराने की कोशिश मत करिए। बच्चों पे इनका बहुत ही गलत असर पड़ सकता है। तीसरी चीज़ जो आप कर सकते हैं वो है ये कि जैसे ही आपके बच्चे को हिकअप्स आने शुरू हों, आप उसको ब्रेस्ट फीड करने लगें या फिर एक पूरी बॉटल भर के दूध उस बच्चे को दे दीजिए। जैसे ही वो पिएगा उसकी जो सांसें हैं वो रेगुलेट होंगी, जैसे हमारी होती हैं पानी पीने पे, वैसे ही उसकी सांसें रेगुलेट होंगी और हिकअप्स अपने आप बंद हो जाएंगे। तो ये थी कुछ चीज़ें हिचकियों के बारे में जो मैंने आपके साथ आज शेयर करी। ऑल इन ऑल ये बात है कि हिकअप्स बिल्कुल डरने की चीज़ नहीं है। हाँ, अगर उसके साथ साथ बच्चे को रैशेज या सांस लेने में बहुत तकलीफ आ रही है तो प्लीज़ डॉक्टर से उसकी जांच ज़रूर करवाइए। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ देखते रहिए मामापीडिया।